हेलो दोस्तों, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। हाँ जी। ये आप लोग देख सकते हैं, ये कटर मशीन है। ये कटर मशीन है ये। और मोटर लगा दी। और ये मॉडल नंबर है SB CM4 SB है ये CM4 SB है, जो कि आज हम इसको फिट करना सीखेंगे। ये इसको फिट करना, ये आर्मेचर है, ये हिस्सा इसका जो है इसमें जाएगा। इसको ऐसे हम लोग रख लेंगे ऐसे, और फिर इसको इसमें पुश करेंगे, दबाएंगे ऐसे। ये बैठ गया। थोड़ा सा हल्के से इसको इससे, ये हथौड़ी है, इसे थोड़ा ठोकेंगे और फिर इसको ये ऐसे जाएगा। ये हिस्सा इधर रहेगा, इधर रहेगा। ये हिस्सा जो है वो इधर रहेगा। ये थोड़ा सा ठोकेंगे इसको ऐसे ऊपर से थोड़ा सा, और ये अब इसको हम टाइट करेंगे। ये आप देख सकते हैं, ये टाइट होगा अब इसमें। ये और ये स्क्रू टाइट है, इसको टाइट हो गई। टाइट हो गया। ये अब इसको भी टाइट करेंगे हम। टाइट हो गया, जो कि इसमें 3 स्क्रू रहते हैं मेन। आप देख सकते हैं, टाइट हो गया है। और एक ये है, ये है, ये आप लोग देख सकते हैं। ये इसमें कार्बन लगाएंगे। हाँ, 50 नहीं, दोनों सेट आएगा 50 रुपये। टाइट हो गया हाथ से। अब थोड़ा इसको पिच करते हैं। ये जब ज़्यादा रहता है ना तब दिक्कत होती है। ये 2-4 पीस तो आदमी वही है कि मैंने बाद में दिक्कत ना हो, और हमारे कहने का मतलब रिप्लेस ही ना हो तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। अरे टाइट हो गया। हो गया जो असर लागत खराब रहा है, असर है तो सटा काम करते हैं ना। अब ये वाला भी आपका रेट अगर दे देता है तो वो उसको भी फाइनल कर दीजिए। मैं कल आलू बना लेता हूँ पूरा, तो लाएंगे हम। कितना कितना चाहिए, कितना कितना आपको चाहिए, सर उतना उतना मैं आपको डाल देता हूँ। उधर से आप कम करवा दें। आप फिर स्टेशन का रेट वही रहेगा ना, फिर ये ना करें कि आगे पीछे करें, क्योंकि अभी इंतज़ार में क्या बोले। हाँ जी।
सही है। बाद में इंश्योरेंस का ही